जय हिंद दोस्तों, हेनेमन होम्यो हॉल में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सत्यम कश्यप बीएचएमएस। और आज मैं बात करने जा रहा हूं हर तरीके की खांसी की होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में। तो देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि खांसी के कारण के बारे में आज हम नहीं जानेंगे, सिर्फ मेडिसिन के बारे में जानेंगे। तो 3 मेडिसिन मैं यहाँ पर आपको बताऊंगा। एक मेडिसिन ही आपको लेनी है जिससे आपकी जो है सबसे ज्यादा लक्षण मैच कर रहे हैं। तो पहली मेडिसिन यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा वो है ब्रायनिया एल्बा। ब्रायनिया एल्बा में जो है सूखी खांसी होती है पेशेंट को, और सूखी खांसी स्पेशली रात के टाइम पे होती है। रात के टाइम पे इतनी ज्यादा खांसी होती है पेशेंट को कि वो सोकर अपने बिस्तर से लेटा हुआ होता है तो वो सोकर उठ जाता है, अपने बेड से वो उठ जाता है। साथ ही साथ पेशेंट को चेस्ट में यानी कि सीने में काफी ज्यादा दर्द रहता है। स्टिचेस यानी कि जैसे कि चुभने वाला बहुत ही ज्यादा दर्द बना रहता है। खाना खाने के बाद और पानी पीने के बाद उसकी खांसी जो है और भी ज्यादा बढ़ जाती है। लगातार डिजायर यानी कि इच्छा रहती है पेशेंट को कि वो लंबी सांस ले, लंबी और गहरी सांस लेने का उसका मन करता है। लेकिन वो लंबी और गहरी सांस जब लेता है तो उसके सीने में एकदम से चुभने वाला दर्द वहां पर देखने को मिलता है। सूखी खांसी में रात को पेशेंट की बढ़ जाती है, तब जो है ब्रायनिया एल्बा बहुत ही अच्छी होम्योपैथिक मेडिसिन है। 200 पोटेंसी में इसका यूज किया जा सकता है। 2 बूंद सुबह और 2 बूंद शाम में इसकी आपके लें तो इस तरीके की खांसी आपकी जल्द ही दूर हो जाएगी। दूसरी मेडिसिन यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा वो है काली बाइक्रोमिकम। काली बाइक्रोमिकम होम्योपैथिक मेडिसिन में साथ में खांसी के पेशेंट को काफी ज्यादा बलगम भी बनता है, और वो बलगम जो होता है वो पीले रंग का यानी कि पीले रंग का म्यूकस उसमें से पेशेंट की खांसी में से निकलता है, और काफी ज्यादा वो चिपचिपा होता है, काफी गाढ़ा होता है देखने में। लंबे लंबे जो है उसके मांस जो है बलगम के वहां पर पेशेंट को दिखाई देते हैं। और साथ में पेशेंट की जो है चेस्ट में जो सेंटर वाला पोर्शन है उसमें काफी ज्यादा पेशेंट के कभी कभी दर्द भी बना रहता है। तब जो है काली बाइक्रोमिकम होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत ही अच्छा वर्क करती है। साथ ही साथ पेशेंट के चेस्ट में जो है पेन भी बना रहता है, सेंटर वाला पोर्शन जो है इसमें काफी ज्यादा पेशेंट के पेन भी बना रहता है। 200 पोटेंसी में काली बाइक्रोमिकम की 2 बूंद सुबह और 2 बूंद शाम में लें जब आपका बलगम जो है पीले रंग का हो और काफी ज्यादा वो चिपचिपा और गाढ़ा हो। तीसरी मेडिसिन बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा वो है एंटिम टार्टेरिकम। एंटिम टार्टेरिकम जो होम्योपैथिक मेडिसिन है इसमें काफी ज्यादा बलगम बनता है। इतना ज्यादा बलगम बनता है कि पेशेंट की छाती में जो है बलगम भरा रहता है। आप देख सकते हैं कि पेशेंट की छाती में बलगम भरा रहता है, और जो पेशेंट की निगलने की शक्ति होती है, पेशेंट की कफ यानी कि बलगम को बाहर निकालने की शक्ति होती है, वो तक पेशेंट से चली जाती है। निगलने की शक्ति तक पेशेंट में से चली जाती है। और जब पेशेंट बलगम को बाहर निकालता है तो थोड़ा सा ही बलगम आपको बाहर देखने को मिलेगा, नहीं तो सारा बलगम जो है चेस्ट में ही पेशेंट के जो है भरा रहता है। जलन जो होती है पेशेंट के चेस्ट यानी कि सीने वाले रीजन में काफी ज्यादा जलन भी देखने को मिलेगी। और जो है जो उसका रेस्पिरेशन यानी कि उसकी सांस होगी बहुत ही छोटी हो जाएगी, जल्दी जल्दी वो सांस लेने की कोशिश करेगा। एंटिम टार्ट का पेशेंट, एंटिम टार्ट में पूरा जो है आपको म्यूकस जो है छाती में भरा हुआ मिलेगा। इसकी भी इस कंडीशन में 200 पोटेंसी में 2 बूंद सुबह और 2 बूंद शाम में लें तो आपकी इस तरीके की कंडीशन जो है दूर हो जाएगी। मेडिसिन जो है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिख दूंगा। जिस मेडिसिन से आपके सबसे ज्यादा लक्षण मैच हो रहे हैं उसी मेडिसिन को आप लें। साथ में फिजिशियन से भी आप कंसल्ट कर सकते हैं इन मेडिसिन को लेने से पहले। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे। वीडियो पसंद आई है तो लाइक जरूर करें। कोई भी क्वेरी है तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगली एक नई वीडियो में। धन्यवाद।